अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, मैं काफ़ी अरसे के बाद अपनी वीडियो अपलोड करने लगी हूँ। तो एक्चुअली मैं काफ़ी बिज़ी थी कुछ कामों में, तो इस वजह से काफ़ी देर से मैंने कोई भी अपनी वीडियो अपलोड नहीं की। तो इंशाल्लाह जल्दी आपको बताऊँगी कि मैं बिज़ी भी क्यों थी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप सब जानते हैं कि आजकल मौसम कितना ख़राब है। कुछ तो मौसम ठंडा हो गया है, सर्दी ज़्यादा हो गई है और खुश्क सर्दी है। स्मोक की वजह से सबके गले ख़राब, ज़ुकाम, नज़ला, बच्चे बड़े सब बीमार पड़े हुए हैं और मेडिसिन से भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। तो आज मैं आपको एक देसी नुस्खा बताऊंगी कि ये जो आजकल खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और इसकी वजह से जो मसाइल हैं, रेशा वगैरह भी बच्चों को बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उसका एक देसी इलाज है। ये आप अपने घर पे करें तो इंशाल्लाह जो है ना, बड़े बच्चे सबकी खांसी और गले वगैरह जो है ना वो ठीक हो जाएंगे। तो चले मैं आपको बताती हूँ। ये ना जुशांदा है, इसको देसी जुशांदा भी कहते हैं। ये देखें, ये मैंने पंसार शॉप से लिया है। आपने किसी भी पंसार शॉप जो भी आपके करीब हो उसे जाके कहें कि मुझे देसी जुशांदा बना दे, तो वो आपको खुद से चीज़ें ऐड करके तो बना के देंगे। और ये बहुत सस्ता सा मिल जाता है। ये मैंने 50 रुपीज़ में लिया है और ये काफ़ी सारा मिल गया मुझे। तो इसलिए मैं आपको बताती हूँ कि आपने कितनी क्वांटिटी में लेना है। ये देखें, इसमें काफ़ी सारी जड़ी बूटियाँ हैं जो वो शामिल करते हैं। उनके सबके नाम तो मुझे भी नहीं आते, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बताती हूँ। ये देखें, ये मलट्ठी है। ये ज़्यादा थी इसलिए मैंने इसको छोटे पीसेस में कर लिया। ठीक है, एक पीस आप ये ले लें। और इसके साथ जनाब सौंफ इसमें ना थी तो सही, लेकिन उसने थोड़ी कम ऐड की थी, तो ये मैं अपने पास से इसमें थोड़ी सी ऐड कर रही हूँ। घर में सौंफ तो होती है, आप घर से डाल लें उसमें। और ये इसको शायद बनफशा कहते हैं। ये सारा कुछ मतलब ना दालचीनी और इस तरह की चीज़ें उसने ख़ुद ही मुझे ऐड करके दी थी। और ये बहुत ही अच्छा जो है ना इसका असर है। ये आप बच्चों को दें, बड़ों, इससे गले शले ठीक हो जाएंगे। और ये जो है ना, ये आप इतनी क्वांटिटी में ले लें। ये भी कोई जड़ी बूटी है। ये पंसारी जो है ना वो ज़्यादा बेहतर जानते हैं, मुझे इसका नाम तो नहीं आता। तो बस इतनी क्वांटिटी में ये ठीक है, इतना आपने ये ले लेना है। ठीक है, ये चीज़ें ये देख लें आप, इतना सा मलट्ठी का पीस है और ये दालचीनी है, ये सौंफ है और ये एक दो चीज़ें जो है ना साथ उसने डाल के दी हैं। ये शायद मुनक्का है, हाँ जी। और ये कोई जड़ी बूटी है, बनफशा है या क्या इसको कहते हैं। इसके नाम से ज़्यादा हमें तो इसका असर चाहिए ना। अच्छा, इसको बनाने के लिए क्या करना है आपने, ये देखें, हम लोग 3 कप पानी के लेंगे, क्योंकि मुझे ये चाहिए। अगर छोटे बच्चे हैं ना 5-7 साल के, तो उनको अपने हाफ़ कप देना है। ठीक है, तो उसके लिए आप ना इसको हमने ज़्यादा पकाना नहीं है, पानी ज़्यादा ख़त्म नहीं करना। बस 3 कप डाला है ना तो वो 3 ही रहेगा, 3 से थोड़ा सा ही कम होगा। ये मैं 3 कप बना रही हूँ। 3 कप पानी डाल लें इसमें। ये 3 कप पानी लिया है सॉस पैन में और इसको अपने चूल्हे पे चढ़ा देना। आजकल एक्चुअली गैस भी थोड़ी कम आ रही है ना, तो इस वक्त गैस थोड़ी कम हुई हुई है, तो ये थोड़ा टाइम लगेगा इसको पकने में। तो इसमें आपने ये सारी जो जड़ी बूटियाँ ये डाल देनी है। ये जितनी क्वांटिटी में मैंने आपको बताई है। नीचे से नहीं आपने डालना, नीचे जो थोड़ी डस्ट सी बैठी होगी ना वो नहीं आपने डालना। ठीक है, इसको डाल के आप थोड़ा सा इसको पानी के अंदर इस तरह डिप कर दें, इस तरह। ठीक है, अब इसको ऊपर से ना कवर करके तो आपने थोड़ी देर तक इसको पकाना है। जैसे 2 से 3 बॉयल बस इसको आ जाए तो उसके बाद आपने इसको छान लेना। छान के तो उसमें थोड़ी सी चीनी ऐड करें और आप बच्चों को दे दें, खुद भी पिएं। इंशाल्लाह ताला इससे सबके गले भी ठीक हो जाएंगे, खांसी ठीक हो जाएगी, नज़ला, ज़ुकाम, रेशा, सारे मसलों का हल जो है ना ये देसी जुशांदा है। तो चलें, ये जैसे इसको थोड़ा सा उबाल आता है फिर मैं आपको दिखाती हूँ जी। तो व्यूअर्स, ये देखें, ये इस तरह से ये पक रहा है कावा, सॉरी जुशांदा। ये इसका इतना अच्छा सा कलर आ गया। ये बस आपने इसको ज़्यादा नहीं पकाना, आपने सिर्फ 4 से 5 मिनट ही इसको पकाना है, और वो भी नॉर्मल सी आंच के ऊपर, क्योंकि इधर अभी तो गैस कम आ रही है ना, तो इसलिए मैं ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं इसको पका रही। तो बस ये तकरीबन हमारा बन चुका है। एक आधा मिनट इसे और पकाएंगे, फिर हम इसे छान लेते हैं।
एक्चुअली मेरा किचन छोटा सा है ना, तो फिर मुझे ना उसके लिए बड़ा ऐसे प्यार से वीडियो बनानी पड़ती है, क्योंकि वो मैसी सा हो जाता है ना छोटा होने की वजह से। लेकिन अब काम तो करना है ना जी। तो भी बस ये देखें, हम कवा जुशांदा सॉरी हमारा रेडी है। तो अब हम इसे उतार लेते हैं और इसको अब हम छान लेंगे। देखिए और इसकी बड़ी अच्छी सी खुशबू भी आ रही है। अब ये देखें इस तरह ये रेडी हो गया। चीनी इसमें आप डालें, अगर नहीं चीनी डालना चाहते तो ना भी डालें, स्टीविया भी डाल के पी सकते हैं। तो शुगर के पेशेंट स्टीविया डाल लें। अगर चीनी डालनी है तो टेस्ट के हिसाब से आप इसमें चीनी डाल लें। मैंने बच्चों को भी देना है, इसलिए मैं इसमें तकरीबन 1 से 1.5 टीस्पून और चीनी का डाल रही हूँ। ठीक है जी। तो व्यूवर्स ये देखें जुशांदा हमारा बिल्कुल तैयार है पक के। इसमें चीनी मैंने मिक्स कर दी है और इस तरह का ये बन गया। अगर किसी बड़े ने पीना है तो ये 1 कप आप उसको दे दें और इसको थोड़ा सा ना ठंडा होने दें। थोड़ा मतलब ज़्यादा गर्म नहीं आपने इसको पीना, थोड़ा जैसे नीम गर्म से थोड़ा सा ज़रा ज़्यादा गर्म हो, इतना आप पी सकें। और बच्चों को बस नीम गर्म दें। ज़्यादा छोटा बच्चा है 1 साल का 2 साल का, तो आप उसको फीडर में डाल के भी थोड़ा सा 3-4 चम्मच दे सकते हैं। और इंशाल्लाह इससे बहुत जल्दी ये जो गला खराब, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, ये सारे मसले आपके जो ना वो सॉल्व हो जाएंगे। तो आप ये कहवा ज़रूर बनाइएगा जुशांदा, और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वो बीच में